तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप देख रहे हैं आर्मेट्रिक। तो आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा, आपने थंबनेल पे देख लिया होगा कि मैं किस टॉपिक पे आज वीडियो बनाने जा रहा हूं। तो आज का जो टॉपिक है वो आप देखते आ रहे हैं, टिकटॉक पे जो वीडियो ट्रेंडिंग पे चल रहे हैं वो वॉइस से वीडियो बनाते हैं, उसमें फनी साउंड इफेक्ट कैसे डालते हैं, मैं उसके बारे में आज आपको सिखाऊंगा। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको एक एक पार्ट समझ में आ सके। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो वीडियो है, ये साउंड इफेक्ट हमको डाउनलोड करना पड़ता है, आपको लिखना पड़ेगा, यूट्यूब पर सर्च करना पड़ेगा अब्बास खान के साउंड इफेक्ट, ये सर्च करके आप वीडियो साउंड डाउनलोड कर सकते हैं MP3 में। इसी के साथ बात आ रही है कि एडिटिंग कैसे करें। तो एडिटिंग करने के लिए हमको टाइम मास्टर ऐप की ज़रूरत होगी, जो कि प्ले स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। तो इसी के साथ हम जो वीडियो शूट करेंगे हमारी आवाज़ से, अपने साउंड आवाज़ से जो वीडियो शूट करेंगे वो टाइम मास्टर में एडिटिंग करने के लिए हम उस वीडियो को डाल देंगे। उसके बाद हम वहाँ ऑप्शन आएगा सॉन्ग डालने का, वो लास्ट में हम सॉन्ग डाल सकते हैं। एंड जो ब्लैक ब्लैक लास्ट में जो ब्लैक ब्लैक वीडियो करते हैं वो भी हम वहाँ ऑप्शन मिल जाएगा। तो टाइम मास्टर डाउनलोड करिएगा और वीडियो बनाएगा। इसी के साथ जो टाइम मास्टर है वो इसका ऐप मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और इस वीडियो को लाइक करिएगा एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आप बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो इसी के साथ वीडियो यहीं तक, और कोई डाउट हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं ताकि मैं वीडियो अपना बना सकूँ।